मेरा वॉशिंग मशीन का पानी जो पूरा लीकेज हो रहा है, तो इसलिए अभी हम इसको बना रहे हैं। चेक नोट को पूरा खोलना है। मैंने आधा खोल के रख दिया, अभी एक दो तो बचा है, इसको खोल लेता हूँ। जो मेरा पानी जो पूरा लीकेज हो रहा था बंद करने से भी, तो अभी इसका अंदर में ये था, तो ये जो इधर ऐसे होके तो ये बेल्ट को तानने नहीं दे रहा था ना, तो उसी कारण से पानी लीक हो रहा था। अभी इसको अभी खोल के बना दिया, अभी चेक करेगा बंद करके ठीक होता है कि नहीं होता है। तो गैस अभी फिर से इसको बंद करता हूँ। इस तरह से इसको दबा के डालना है, ऐसे बंद करना है। अभी ये बंद हो गया, ये बेल्ट अभी तान हो गया। अभी पानी डला है, अभी एक बूंद भी पानी नहीं गिरा, यानी कि इसमें खराब था। सो गैस आप लोग भी इस तरह अपना घर में बना सकता है बिना पैसा वेस्ट का, मिस्त्री बुला के। तो वीडियो को अच्छा लगा तो लाइक एंड शेयर कर देना गैस।